Now in human reproductive system, we will discuss about gametogenesis. अब human reproductive system में हम gametogenesis के बारे में study करेंगे. So what is gametogenesis? So it is the process of formation of gametes in sexually reproducing animals. So sexually reproduce करने वाले animals में gamete formation के process को हम gametogenesis कहते हैं. And your testis and ovary produce male and female gametes by gametogenesis. So testis में male gametes sperm produce होते हैं and ovary में female gametes ovum या egg produce होते हैं. So testis and ovary they are the prime organ, they are the prime structure for this gametogenesis process. So these sexually reproducing animals they shows the presence of somatic and germinal cells. So in animals में दो तरह के cells present होते हैं, somatic and germinal cells. So somatic cells they form organ of the body and multiply mitotically. Somatic cells हमारी body के organs form करते हैं और mitotically उनमें multiplication होता है. Whereas germinal cells, germ cells they form gamete cells, that is male and female gametes by mitosis and meiosis. So the gametes are formed from primordial germ cell of gonads. So male gonads ke primordial germ cell se male gametes sperm ya spermatozoa form hota hai aur wahin par female gonad ke primordial germ cell se female gamete ova ya egg form hota hai. Yes, so here these germ cells are responsible for this formation of gametes. And here this gametogenesis, it involves two processes here. So first process where the formation of male gamete, that is sperm or spermatozoa, that is called as spermatogenesis. तो जहाँ पर sperms का formation होता है, इस process को हम कहते हैं spermatogenesis. Whereas in other process, formation of female gamete, that is ovum, and the process is called as oogenesis. So sperm के formation को हम कहते हैं spermatogenesis, and ovum या eggs के formation को हम कहते हैं oogenesis. So we will discuss each process in detail. Now let's discuss about spermatogenesis. अब हम यहाँ spermatogenesis के बारे में discuss करेंगे, which means formation of sperms. Spermatogenesis process में sperms का formation होता है and the process of spermatogenesis takes place in male gonads called as testis. Spermatogenesis process या sperms का formation male gonads testis में होता है. So the process of formation of male gamete, sperm or spermatozoa from the germinal epithelium of testis is called as spermatogenesis. So testis के germinal epithelium से male gamete sperms के formation को हम spermatogenesis कहते हैं. So if you'll see the diagram of TS of testis, here seminiferous tubules are there. These are the seminiferous tubules, you can see. So in seminiferous tubules, here some of the cells are attached at the outer membrane, that is called as spermatogonium. Yes, you can see the germinal epithelial layer hai, outer membrane, and inke upar some cells are attached and those cells are called as germ cells. So in the inner side of the seminiferous tubules, some primitive germ cells are present. And these special cells are responsible for sperm production. Yes, so यहाँ पर seminiferous tubule में कि जो inner membrane है, inner layer है germinal epithelium की, अंदर की तरफ इनमें some primitive germ cells are present. ये special kind of cells होते हैं जो कि responsible होते हैं sperms के production के लिए, और इन्हें हम spermatogonium भी कहते हैं. You can see these black circular cells, ये जो germinal epithelium की layer पे अंदर की तरफ present हैं, यही germ cells हैं और इन्हें हम spermatogonium कहते हैं. So actually these are germ cells, इन्हें हम germ cells कहते हैं, meaning that these cells have capability to continue division, and in these cells there is not much differentiation. Yes, so ये जो germ cells होती हैं इनमें capability होती है continuous division की, और इनमें ज़्यादा differentiation नहीं होता, ये एक दूसरे से similar ही दिखाई देती हैं. As these cells are immature cells where not much differentiation takes place. Yes, तो ये immature cells होती हैं इसलिए इनमें ज़्यादा differentiation नहीं होता. एंड दीज इमेच्योर जर्म सेल्स आर वेरी एफिशिएंट एंड
कंटिन्यू इंक्रीज देयर नंबर बाई माइटोसिस. डिवीजन में बहुत ही एफिशिएंट होते हैं एंड माइटोसिस के थ्रू कंटिन्यूस इनका नंबर बढ़ता रहता है. एंड दे डिवाइड इनटू लार्ज नंबर एंड इंक्रीज देयर नंबर. यस, सो ये लार्ज नंबर में इनमें डिवीजन होता है जिसकी वजह से इनका नंबर बढ़ता है. सो फ्रॉम स्पर्मेटोगोनियम ये जो सेल्स हैं जर्म सेल्स, सो ये स्पर्मेटोगोनियम कहते हैं इन्हें. सो फ्रॉम स्पर्मेटोगोनियम स्पर्मेटोगोनियम ओनली फॉर्म. जब इनमें डिवीजन होता है तो स्पर्मेटोगोनियम से स्पर्मेटोगोनियम ही फॉर्म होते हैं. एंड ड्यूरिंग दिस टाइम सम ऑफ द सेल्स, ये जो जर्म सेल्स हैं, ये डिफ्रेंशिएट हो जाते हैं प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट में. डिवीजन के समय कुछ सेल्स से तो स्पर्मेटोगोनियम ही फॉर्म होते हैं, बट उनमें से ही कुछ डिफ्रेंशिएट हो जाते हैं, मेच्योर हो जाते हैं और उनसे प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट फॉर्म हो जाता है माइटोसिस के थ्रू. एंड देन इन्हीं प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट में फर्स्ट मियोटिक डिवीजन होता है एंड टू सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट फॉर्म हो जाते हैं. एज मियोटिक डिवीजन रिडक्शन डिवीजन है, सो यहाँ पे क्रोमोसोम नंबर हाफ हो जाते हैं. एंड इस प्रोसेस में अब सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट में सेकेंड मियोटिक डिवीजन होता है एंड फोर स्पर्मेटिड्स फॉर्म होते हैं. एंड देन स्पर्मेटिड्स में ज़्यादा डिफ्रेंसिएशन नहीं होता उनके शेप में, लेकिन नाउ अब ये स्पर्मेटिड्स के शेप में चेंज होता है. एंड देन स्पर्मेटिड से स्पर्म फॉर्मेशन हो जाता है बाय द प्रोसेस ऑफ स्पर्मियोजेनेसिस. सो इस तरह से जर्मिनल एपिथीलियम की लेयर से स्पर्म्स का फॉर्मेशन हो जाता है बाय द प्रोसेस ऑफ स्पर्मेटोजेनेसिस. एंड देन बाद में जब स्पर्म्स फॉर्म हो जाते हैं, सो देन ये सर्टोली सेल से अटैच होते हैं और इन्हीं से ये अपना न्यूट्रिशन लेते हैं और बाद में टेस्टिस के ल्यूमन से ये रिलीज़ कर दिए जाते हैं एंड एपिडिडाइमिस में जाकर स्टोर हो जाते हैं. एंड अब ये जो स्पर्म्स होते हैं ये मेच्योर स्पर्म्स होते हैं, फंक्शनल स्पर्म्स होते हैं जो कि फर्टिलाइजेशन के लिए रेडी होते हैं. सो इस तरह से जर्मिनल एपिथीलियम लेयर जो टेस्टिस की है, इनसे ही मेल गैमीट फॉर्म होते हैं जिसे हम स्पर्मेटोजेनेसिस कहते हैं. Now at the onset of puberty, the hypothalamus begins secretion of gonadotropin releasing hormone, that is GnRH, and it initiates the significant increase in secretion of follicle stimulating hormone FSH, which induces spermatogenesis. So, the process of स्पर्म प्रोडक्शन स्टार्ट एट प्यूबर्टी. यस, स्पर्म प्रोडक्शन का जो प्रोसेस है वो प्यूबर्टी की एज में स्टार्ट होता है. एंड एट प्यूबर्टी ये हाइपोथैलेमस दे रिलीज सम हार्मोन्स विच गाइड एंटीरियर पिट्यूटरी. हाइपोथैलेमस कुछ हार्मोन्स रिलीज करते हैं जो कि एंटीरियर पिट्यूटरी को गाइड करते हैं, एंटीरियर पिट्यूटरी को स्टिमुलेट करते हैं उनके ओन हार्मोन्स रिलीज करने के लिए. देन ये हाइपोथैलेमस जब गोनेडोट्रोपिन हार्मोन्स को रिलीज करते हैं, देन GnRH हार्मोन्स ये एंटीरियर पिट्यूटरी को इन्फ्लुएंस करते हैं, स्टिमुलेट करते हैं सो दैट वो अपने ओन हार्मोन रिलीज करते हैं. देन अंडर द इन्फ्लुएंस ऑफ GnRH एंटीरियर पिट्यूटरी दे रिलीज देयर ओन टू गोनेडोट्रोपिन हार्मोन. दो गोनेडोट्रोपिन हार्मोन रिलीज करते हैं, FSH हार्मोन एंड LH हार्मोन. FSH एंड LH हार्मोन रिलीज होते हैं एंटीरियर पिट्यूटरी से. देन दिस FSH हार्मोन और ये हार्मोन स्पर्मेटोजेनेसिस प्रोसेस को इंड्यूस करते हैं या उनको स्पीड अप फास्ट प्रोसेस होने के लिए उनको इंड्यूस करते हैं ये प्रोसेस को. सो FSH हार्मोन हियर एक्ट ऑन द सर्टोली सेल्स. यस, सो हियर यू कैन सी ये सर्टोली सेल्स हैं जहाँ से स्पर्म को न्यूट्रिशन मिलता है. सो FSH हार्मोन दे एक्ट ऑन सर्टोली सेल्स और सर्टोली सेल्स देन क्या करते हैं, स्पर्म्स को वहाँ से न्यूट्रिशन मिलता है एंड स्पर्म फॉर्मेशन का प्रोसेस फास्ट होता है जिसकी वजह से स्पर्मेटोजेनेसिस में एंड देन स्पर्मेटिड्स फॉर्म होते हैं एंड देन स्पर्मेटिड से स्पर्म्स का फॉर्मेशन हो जाता है. वेयर इज दिस LH हार्मोन दे वर्क ऑन लीडिंग सेल्स. ये यू कैन सी सेमनीफेरस टिब्यूल्स हैं. सेमनीफेरस टिब्यूल्स के बीच में इंटरस्टिशियल सेल्स आर प्रेजेंट, दे आर कॉल्ड एज लीडिंग सेल्स. सो ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन्स दे वर्क ऑन दीज लीडिंग सेल्स. लीडिंग सेल्स क्या करते हैं, ये रिलीज करते हैं
अपने उन हार्मोन्स को एंड्रोजन्स एंड टेस्टोस्टेरोन हार्मोन्स, जो कि बहुत ही स्पेशल हार्मोन्स होते हैं। टेस्टोस्टेरोन हार्मोन ये स्टिमुलेट करता है फुल प्रोसेस ऑफ स्पर्मेटोजेनेसिस को, पूरे स्पर्मेटोजेनेसिस प्रोसेस को स्टिमुलेट करता है, और साथ ही सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स भी मेंटेन करता है। सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स लाइक स्ट्रांग मसल्स मेल्स में, और उनके हैवी बोन्स, देन बियर्ड एंड मुस्टैच, देन वाइड चेस्ट, उनका हाई पिच वॉइस, सो ये सब चीज़ें मेंटेन होती हैं टेस्टोस्टेरोन हार्मोन से, पूरा स्पर्मेटोजेनेसिस प्रोसेस एंड सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर। और टेस्टोस्टेरोन हार्मोन रिलीज होते हैं लीडिंग सेल से, एंड लीडिंग सेल्स को हार्मोन्स रिलीज करने के लिए स्टिमुलेट करते हैं LH हार्मोन्स। यस, सो इस तरह से ये फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन एंड ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन्स, जो कि एंटीरियर पिट्यूटरी से रिलीज होते हैं और एंटीरियर पिट्यूटरी को स्टिमुलेट करते हैं GnRH हार्मोन। सो ये दोनों हार्मोन्स एंटीरियर पिट्यूटरी के, दे प्ले अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल इन द प्रोसेस ऑफ स्पर्मेटोजेनेसिस। ईच सेमनीफेरस टिब्यूल्स इज लाइंड बाई ए सिंगल लेयर ऑफ क्यूबॉइडल एपिथीलियल सेल्स कॉल्ड एज जर्मिनल एपिथीलियम। So here you can see in the structure, seminiferous tubule. Here each seminiferous tubule is lined by single layer of cuboidal epithelium cells. So हर एक seminiferous tubules ये lined होती है एक single layer germinal cuboidal germinal epithelium की cells से, जिन्हें हम germinal epithelium कहते हैं। And the cells of germinal epithelium, they undergo spermatogenesis. अब यही जो जर्मिनल एपिथीलियम की सेल्स हैं, जर्म सेल्स या स्पर्मेटोगोनियम, इन्हीं में स्पर्मेटोजेनेसिस होता है और स्पर्म्स का फॉर्मेशन हो जाता है। एंड ये जो स्पर्मेटोजेनेसिस का प्रोसेस है, यहाँ पे डिफरेंट फेजेस इन्वॉल्व होते हैं। पहले माइटोसिस होता है, माइटोसिस में यहाँ पर सेल्स में मल्टीप्लीकेशन होता है, स्पर्मेटोगोनियम से स्पर्मेटोगोनियम फॉर्म होते हैं। फिर उनमें ग्रोथ फेज होता है, ग्रोथ में स्पर्मेटोगोनियम से प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट फॉर्म हो जाते हैं। देन मैच्यूरेशन फेज आता है, जहाँ पर कि स्पर्मेटिड्स एंड देन स्पर्मियोजेनेसिस प्रोसेस के थ्रू स्पर्म्स का फॉर्मेशन हो जाता है। सो इन दिस वे द सेल्स ऑफ जर्मिनल एपिथीलियम अंडरगो स्पर्मेटोजेनेसिस टू प्रोड्यूस स्पर्म्स। सो जर्मिनल एपिथीलियम की सेल्स में स्पर्मेटोजेनेसिस प्रोसेस होता है एंड स्पर्म्स का फॉर्मेशन हो जाता है। जर्मिनल सेल्स इन टेस्टिस आर नोन एज प्राइमरी जर्मिनल सेल्स और प्रीमोर्डियल जर्म सेल्स। तो टेस्टिस में जो जर्मिनल सेल्स होते हैं, उन्हें हम प्राइमरी जर्मिनल सेल्स या प्रीमोर्डियल जर्म सेल्स भी कहते हैं। एंड दीज प्रीमोर्डियल जर्म सेल्स विच आर डिप्लॉयड इन नंबर पासेस थ्रू थ्री फेजेस से पास होते हैं स्पर्मेटोजेनेसिस प्रोसेस के लिए। लाइक फर्स्ट फेज इज मल्टीप्लीकेशन फेज, सेकेंड इज ग्रोथ फेज, एंड थर्ड इज मैच्यूरेशन फेज। सो फर्स्ट फेज इज मल्टीप्लीकेशन फेज। इन द मल्टीप्लीकेशन फेज द प्रीमोर्डियल जर्म सेल विच इज डिप्लॉयड इन नंबर ऑफ सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स अंडरगो रिपीटेड माइटोटिक डिवीजन टू प्रोड्यूस लार्ज नंबर ऑफ स्पर्मेटोगोनियम विच इज ऑल्सो डिप्लॉयड। एंड ईच स्पर्मेटोगोनियम इज डिप्लॉयड विथ 46 क्रोमोजोम्स। तो प्रीमोर्डियल जर्म सेल्स सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स में जो प्रेजेंट है, इनमें रिपीटेड माइटोटिक डिवीजन होता है। एज दे आर एफिशिएंट फॉर द डिवीजन, दे आर कैपेबल फॉर द कंटिन्यू डिवीजन। सो इनमें रिपीटेड डिवीजन होता है एंड दे प्रोड्यूस लार्ज नंबर ऑफ स्पर्मेटोगोनियम, लार्ज नंबर ऑफ स्पर्मेटोगोनिया फॉर्म करते हैं। सो हियर स्पर्मेटोगोनियम इज वॉट सिंगल स्पर्मेटोगोनियम एंड प्लूरल इज स्पर्मेटोगोनिया। सो स्पर्मेटोगोनियम जब इनमें मल्टीप्लीकेशन होता है, सो लार्ज नंबर ऑफ स्पर्मेटोगोनिया फॉर्म करते हैं। हर एक स्पर्मेटोगोनिया डिप्लॉयड है। हियर यू कैन सी जर्म सेल्स आर ऑल्सो डिप्लॉयड इन नंबर एंड स्पर्मेटोगोनिया आर ऑल्सो डिप्लॉयड इन नंबर। सो जब इनमें माइटोसिस होता है, 1 से 2 सेल, 2 से 4 सेल, ऐसा लार्ज नंबर ऑफ स्पर्मेटोगोनिया फॉर्म करते हैं, तो स्पर्मेटोगोनिया का डिवीजन होता है एंड स्पर्मेटोगोनिया ही फॉर्म होते हैं। सो हियर स्पर्मेटोगोनिया दे आर डिप्लॉयड इन नंबर विद 46 क्रोमोजोम। यहाँ पे 46 क्रोमोजोम प्रेजेंट होते हैं। सो दिस इज अबाउट द मल्टीप्लीकेशन फेज, जहाँ पे कि इनका मल्टीप्लीकेशन होता है और लार्ज नंबर ऑफ स्पर्मेटोगोनिया फॉर्म होते हैं।
Now next is growth phase. In growth phase, some of the spermatogonia stop dividing and grow in size to develop a primary spermatocyte due to accumulation of food. सो ग्रोथ फेज में कुछ जो स्पर्मेटोगोनिया होते हैं, स्पर्मेटोगोनिया डिवाइड हो रहे हैं. मल्टीप्लिकेशन फेज में हमने पढ़ा डिवाइड हो रहे हैं, उनसे स्पर्मेटोगोनिया ही फॉर्म हो रहा है. 46 क्रोमोसोम नंबर प्रेजेंट, यस. एंड ग्रोथ फेज में कुछ स्पर्मेटोगोनिया होते हैं, उनमें डिवीजन स्टॉप हो जाता है एंड वो साइज में थोड़ा बढ़ जाते हैं. यस, इनमें डिवीजन स्टॉप हो जाता है और कुछ उसमें से साइज में थोड़ा लार्ज हो जाते हैं, साइज में ग्रो हो जाते हैं और यही डेवलप हो जाते हैं प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट में. इन्हीं को हम कहते हैं प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट और ये भी डिप्लॉयड होते हैं नंबर में. अब इनमें फूड का एक्युमुलेशन होता है जिसकी वजह से इनका साइज बढ़ जाता है. नाउ नेक्स्ट इज मैच्योरेशन फेज. मैच्योरेशन फेज हियर इट इन्वॉल्व्स मियोटिक एंड रिडक्शन डिवीजन. मैच्योरेशन फेज में मियोसिस एंड रिडक्शन डिवीजन होता है. द स्पर्मेटोसाइट अंडरगो फर्स्ट फेज ऑफ मियोटिक डिवीजन, दैट इज मियोसिस वन, लीडिंग टू फॉर्मेशन ऑफ टू हैप्लॉयड सेल्स कॉल्ड एज सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट विच इज हैप्लॉयड इन नंबर विच आर विद 23 क्रोमोसोम ईच. अब मैच्योरेशन फेज में मियोटिक फर्स्ट डिवीजन टेक्स प्लेस, मियोसिस वन होगा एंड देन फ्रॉम प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट टू सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट विल फॉर्म. ये प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट से, एक प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट से दो सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट फॉर्म हो जाते हैं विच आर हैप्लॉयड इन नंबर. इनमें जो क्रोमोसोम नंबर है वो जस्ट हाफ हो जाता है. सो यहाँ पर अगर क्रोमोसोम नंबर प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट में या स्पर्मेटोगोनिया में, यहाँ पर क्रोमोसोम नंबर थे 46, माइटोटिक डिवीजन हुआ, प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट में भी क्रोमोसोम नंबर है 46, देन इनका रिडक्शन डिवीजन होता है माइटोसिस वन एंड देन टू सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट इज फॉर्म. दो सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट फॉर्म हो रहे हैं जहाँ पर इनमें क्रोमोसोम नंबर जस्ट हाफ हो जाता है, मींस 23. दोनों में 23 नंबर क्रोमोसोम प्रेजेंट होते हैं. सो इस तरह से फर्स्ट फेज में यू कैन सी प्रीमोर्डियल सेल में माइटोसिस होती है, कंटिन्यू डिवीजन होता है. मल्टीप्लिकेशन फेज जहाँ से कि इनमें रैपिड इंक्रीज होता है नंबर में, स्पर्मेटोगोनिया से स्पर्मेटोगोनिया ही फॉर्म हो रहे हैं. देन इनमें ग्रोथ फेज में इन्हीं स्पर्मेटोगोनिया में से कोई एक मैच्योर हो जाता है एंड ये डेवलप हो जाता है प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट में, जिनका साइज बढ़ जाता है ड्यू टू एक्युमुलेशन ऑफ फूड. अभी जो प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट है, अब इनमें मैच्योरेशन फेज होगा. मैच्योरेशन फेज में मियोटिक डिवीजन विल टेक्स प्लेस. तो जो फर्स्ट मियोटिक डिवीजन होता है रिडक्शन डिवीजन में, यहाँ पे जो क्रोमोसोम नंबर है वो हाफ हो जाते हैं और एक प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट से दो सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट फॉर्म हो जाते हैं. तो यहाँ पे क्रोमोसोम नंबर 46 थे, यहाँ पे 23 दोनों में हो जाते हैं. और इस तरह से प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट से सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट फॉर्म हो जाते हैं. नाउ द सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट अंडरगो सेकेंड फेज ऑफ मियोटिक डिवीजन, दैट इज मियोसिस टू, टू प्रोड्यूस फोर हैप्लॉयड स्पर्मेटिड्स. अब सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट्स में सेकेंड मियोटिक डिवीजन होता है मियोसिस टू एंड यहाँ पर फोर स्पर्मेटिड्स फॉर्म हो जाते हैं, फोर हैप्लॉयड स्पर्मेटिड्स. यस, एंड नाउ दीज स्पर्मेटिड्स, ये जो स्पर्मेटिड्स फॉर्म हो रहे हैं दे आर नॉन मोटाइल एंड नॉन फंक्शनल. ये जो स्पर्मेटिड्स फॉर्म होते हैं ये नॉन मोटाइल होते हैं, मीन्स मूव नहीं कर सकते एंड दे आर नॉन फंक्शनल. अब ये सेकेंड मियोटिक डिवीजन के बाद जो स्पर्मेटिड्स फॉर्म होते हैं, द शेप ऑफ दीज स्पर्मेटिड्स आर नॉट मच डिफ्रेंशिएटेड. यस, इनका जो शेप है बहुत ज़्यादा इस स्टेज में इनका शेप डिफ्रेंशिएटेड नहीं होता. और अब ये जो स्पर्मेटिड्स हैं ये चेंज होंगे इनके शेप में, अब इनका शेप चेंज होगा और ये कन्वर्ट हो जाते हैं स्पर्म्स में बाय द प्रोसेस ऑफ स्पर्मियोजेनेसिस. अब यहाँ पर स्पर्मियोजेनेसिस प्रोसेस होगा, स्पर्मेटिड्स का शेप चेंज होता है एंड स्पर्म्स का फॉर्मेशन हो जाता है, दैट इज स्पर्मेटोजोआ और वी कैन से स्पर्म, दे आर ऑल्सो हैप्लॉयड इन नंबर. सो हियर टू प्रोसेस इज देयर,
One is spermatogenesis and other one is spermiogenesis. You can see this is spermiogenesis. So spermatogenesis is what? Formation of sperm from the spermatogonia. Yes, you can see this is spermatogonia. या हम कह सकते हैं primordial cell से spermatogonia form हो रहा है. So spermatogonia से sperm का formation, that is called as spermatogenesis. Whereas what is then this spermiogenesis? Sperm formation from spermatids. ये spermatids से जब sperm का formation होता है तो इसे हम कहते हैं spermiogenesis. Whereas spermatogonia से जब sperm का formation होता है तो ये complete step, ये जो कम्प्लीट स्टेप है इसे हम कहते हैं स्पर्मेटोजेनेसिस. यस, स्पर्मेटोगोनिया से स्पर्म का फॉर्मेशन. वेर एज ये स्पर्मेटिड्स हैं, सो स्पर्मेटिड्स से जब स्पर्म का फॉर्मेशन होता है सो ये प्रोसेस को हम कहते हैं स्पर्मियोजेनेसिस. यू शुड बी वेरी मच क्लियर अबाउट दीज टॉपिक्स, स्पर्मेटोजेनेसिस, स्पर्मेटोगोनिया से स्पर्म का फॉर्मेशन, स्पर्मियोजेनेसिस, स्पर्मेटिड से sperms ka formation. So in this way here we had discussed about different phases of spermatogenesis. So yahan par hum logon ne spermatogenesis ke different phases dekhe, jahan par primordial cell mein multiplication, rapid division hota hai aur spermatogonia form hote hain. Yes, so these germ cells or primordial cells are only called as spermatogonia. Inme division hota hai aur spermatogonium se spermatogonium hi form hote hain multiplication ke baad. इनमें से ही कुछ सेल्स जो कि मैच्योर हो जाते हैं, डिफरेंशिएट हो जाते हैं और ग्रोथ फेज में स्पर्मेटोगोनियम से प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट फॉर्म हो जाता है जहाँ पर कि फूड स्टोर्ड रहता है. अब ये जो स्पर्मेटोसाइट है ये डिप्लॉयड इन नंबर है. प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट एंड स्पर्मेटोगोनिया दे आर डिप्लॉयड इन नंबर. इनमें जो क्रोमोजोम नंबर है वो है 46. अब प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट में फर्स्ट मियोटिक डिवीजन होता है, जब इनमें मियोसिस होता है, रिडक्शन डिवीजन, सो इनमें सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट फॉर्म होते हैं और क्रोमोजोम नंबर यहाँ पे हाफ हो जाते हैं. टू सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट विल फॉर्म एंड एज इट इज़ रिडक्शन डिवीजन, क्रोमोजोम नंबर दोनों में हाफ हो जाते हैं, 23 23. नाउ अब सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट में मियोसिस टू, सेकेंड मियोटिक डिवीजन होता है एंड सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट से फोर स्पर्मेटिड्स फॉर्म हो जाते हैं. हर एक सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट से दो स्पर्मेटिड्स फॉर्म होते हैं. सो यहाँ पे टू सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट से फोर स्पर्मेटिड्स फॉर्म हो जाते हैं. और अब यहाँ पर स्पर्मेटिड्स में स्पर्मियोजेनेसिस प्रोसेस के थ्रू स्पर्म्स का फॉर्मेशन हो जाता है. सो इन दिस वे यहाँ पर डिफरेंट फेजेस ऑफ स्पर्मेटोजेनेसिस टेक्स प्लेस. यहाँ पर प्रीमॉडियल सेल से स्पर्म्स का फॉर्मेशन हो जाता है. एंड नाउ दीज स्पर्मेटिड्स गेट्स ट्रांसफॉर्म्ड इनटू अ फंक्शनल स्पर्मेटोजोआ बाय द प्रोसेस कॉल्ड एज स्पर्मियोजेनेसिस. सो अब स्पर्मियोजेनेसिस प्रोसेस के थ्रू स्पर्मेटिड्स का शेप चेंज होता है एंड ये ट्रांसफॉर्म हो जाते हैं, चेंज हो जाते हैं फंक्शनल स्पर्मेटोजोआ में. And during this process of change, the spermatids remain held to each other and to the Sertoli cells by cytoplasmic bridges. So, अब ये जो spermatids हैं ये Sertoli cells से cytoplasmic bridges के through attach हो जाते हैं. The sperm head remain attached to the Sertoli cells and their tails hanging in the lumen of the seminiferous tubules. सो स्पर्म्स का जो हेड है वो सर्टोली सेल से अटैच हो जाता है और उनका जो टेल है वो सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स के ल्यूमन में हैंग रहता है. सो हियर यू कैन सी दिस इज़ द सेमनीफेरस ट्यूब्यूल, ये सेमनीफेरस ट्यूब्यूल का स्ट्रक्चर है एंड दिस इज़ द सर्टोली सेल्स. और यहाँ पे जर्म सेल्स प्रेजेंट हैं. यस, जर्मिनल एपिथीलियल सेल्स प्रेजेंट हैं जो कि डेवलपमेंट होता है, जिनमें डिफ्रेंसिएशन हो रहा है, डिवीजन हो रहा है एंड यहीं से प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट, सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट्स एंड स्पर्मेटिड्स एंड देन ये स्पर्म्स का फॉर्मेशन हो जाता है. यहाँ सेंटर में ल्यूमन है एंड यहाँ पे स्पर्म्स प्रेजेंट हैं. अब जब ये स्पर्मेटिड से स्पर्म्स का फॉर्मेशन हो जाता है तो इनका जो हेड पार्ट है स्पर्म का ये अटैच हो जाता है ये सर्टोली सेल से. ये सर्टोली सेल से यहाँ से ये न्यूट्रिशन लेते हैं और मैच्योर हो जाते हैं. यस, और इनका जो टेल है ये ल्यूमन में हैंगिंग रहता है. सो दिस इज़ द सर्टोली सेल्स एंड इनके साथ में यहाँ पे स्पर्म्स अटैच्ड हैं विद देयर हेड एंड उनका टेल इज़ इन द
ल्यूमन। ड्यूरिंग स्पर्मियोजेनेसिस लेंथ ऑफ स्पर्मेटिड्स इंक्रीजेस। सो स्पर्मियोजेनेसिस के समय जो स्पर्म्स का लेंथ होता है वो इनका लेंथ इंक्रीज होता है। यस, एज यहाँ पर इनका शेप चेंज होता है, यहाँ पर टेल फॉर्म होता है, सो इनका लेंथ एंड साइज इनका इंक्रीज हो जाता है। सेंट्रियोल्स आर रीअरेंज्ड एज प्राइमरी एंड डिस्टल सेंट्रियोल। सो यहाँ पर सेंट्रियोल प्रेजेंट होता है, सो ये सेंट्रियोल रीअरेंज हो जाते हैं एज प्राइमरी एंड डिस्टल सेंट्रियोल। यू कैन सी हियर दिस इज़ द प्राइमरी वन एंड दिस इज़ द डिस्टल वन। ऊपर ये येलो वाला छोटा है ये प्राइमरी है एंड यहाँ पे ये ग्रीन पार्ट इज़ डिस्टल सेंट्रियोल। सो इस तरह से सेंट्रियोल रीअरेंज हो जाते हैं प्राइमरी एंड डिस्टल सेंट्रियोल में। देन माइटोकॉन्ड्रिया बिकम स्पाइरली coiled and acrosomes is formed from Golgi complex. Yes, यहाँ पर you can see mitochondria, यहाँ पर middle piece में many mitochondrias are present, ये spirally coiled होते हैं and यहाँ पर ऊपर acrosome Golgi complex से acrosome का formation हो जाता है जो कि sperm को ovum में penetrate करने के लिए help करते हैं acrosome. सो इन दिस वे वी हैड डिस्कस्ड अबाउट स्पर्मेटोजेनेसिस। यहाँ पे थ्री वेरी सिमिलर टर्म्स वी हैड डिस्कस्ड, लाइक थ्री टर्म्स आर द लाइक स्पर्मिएशन। इफ़ वी आर टॉकिंग अबाउट स्पर्मिएशन मीन्स व्हेन स्पर्म्स कम्स आउट, जब स्पर्म्स मेल बॉडी से इजेकुलेट होता है, बॉडी से बाहर आता है, तो उसे हम कहते हैं स्पर्मिएशन। सेकेंड इज स्पर्मियोजेनेसिस, सो स्पर्मेटिड से जब स्पर्म फॉर्म होते हैं उसे हम कहते हैं स्पर्मियोजेनेसिस। एंड अदर टर्म इज़ स्पर्मेटोजेनेसिस, सो फॉर्मेशन ऑफ स्पर्म, जो होल प्रोसेस है स्पर्म फॉर्मेशन का, जहाँ पर स्पर्मेटोगोनिया से प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट, देन सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट, देन स्पर्मेटिड्स एंड देन स्पर्म, जो होल प्रोसेस है फ्रॉम स्पर्मेटोगोनिया टू स्पर्म फॉर्मेशन, दैट इज कॉल्ड एज स्पर्मेटोजेनेसिस। स्पर्मेटिड से स्पर्म्स फॉर्म होते हैं स्पर्मियोजेनेसिस, स्पर्म्स कम्स आउट दैट इज स्पर्मिएशन। सो दीज थ्री टर्म्स यू शुड बी वेरी मच क्लियर विद दीज ऑल। सो इन दिस वे वी हैड डिस्कस्ड अबाउट द स्पर्मेटोजेनेसिस प्रोसेस एंड इट्स डिफरेंट फेजेस लाइक मल्टीप्लीकेशन, ग्रोथ एंड मैच्योरेशन फेजेस। सो इन दिस वे वी हैड डिस्कस्ड हाउ स्पर्म्स आर प्रोड्यूस्ड फ्रॉम द जर्मिनल एपिथीलियम सेल्स बाय द प्रोसेस ऑफ स्पर्मेटोजेनेसिस। एंड नाउ टू अंडरस्टैंड दिस प्रोसेस इन बेटर वे I'm showing you one 3D animation video. So let's watch to understand the concept in better way. Sperms develop in seminiferous tubules in testis. And here primordial germ cells are present which are called as spermatogonium. यहाँ पर primordial germ cells जो present होते हैं उन्हें हम spermatogonium कहते हैं. And at puberty ये spermatogonium they undergo mitotic division giving rise to genetically identical cell. अब ये जो सेल्स हैं ये ग्रो होते हैं ग्रेजुअली इनटू प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स एंड ये प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट ये डिवाइड होते हैं सेल्स में एंड ईच ऑफ दिस प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट अंडरगो फर्स्ट मियोटिक डिवीजन एंड फॉर्मिंग टू हैप्लॉयड सेल दैट इज़ नोन एज सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट। अब ये जो सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट हैं वंस मोर इनमें डिवीजन होता है सेकेंड मियोटिक डिवीजन एंड फोर हैप्लॉयड सेल्स आर फॉर्म्ड दैट इज़ कॉल्ड एज स्पर्मेटिड्स विच आर कंटेनिंग हाफ ऑफ द फादर्स जेनेटिक मटीरियल। नाउ थ्रू द प्रोसेस नोन एज स्पर्मियोजेनेसिस दीज स्पर्मेटिड्स चेंज इन देयर शेप ट्रांसफॉर्मिंग इन टू मेच्योर स्पर्म सेल्स। अब ये स्पर्मेटिड्स में न्यूक्लियस कंडेंस हो जाता है, एक्रोसोम अपीयर हो जाते हैं, टेल बिगन टू ग्रो एंड हियर नाउ साइटोप्लाज्मा इज शेड ऑफ। एज स्पर्मियोजेनेसिस इज कम्प्लीट द स्पर्म सेल्स आर नाउ फ्री फ्रॉम द सर्टोली सेल लाइनिंग of the tubule into the lumen and these sperms are now then stored in the epididymis where they are functionally mature. So in this way we had studied about the process of spermatogenesis and now in the next lecture we will discuss about structure of sperm.